तो हाय फ्रेंड्स, देखिए ये मिट्ठू आ गया है घर पर घूमने के लिए। तो देखिए कैसे बैठा हुआ है घर पर हमारे। आप लोगों को कैसा लगता है कमेंट में बताना दोस्तों सभी। क्या आप लोगों को तोते क्या पसंद नहीं है, पैरेट? आप लोग कमेंट बहुत कम करते हो। प्लीज़ कमेंट ज़्यादा कर दिया करें इन लोगों के लिए। कितना प्यारा लग रहा है। मिट्ठू आ गया। बाबू मिट्ठू आ गया। कहाँ है मिट्ठू? ए मिट्ठू, कुछ खाने के लिए आएगा। मिट्ठू आओ है बाबू है। दाना लेने जा रहे, धीरे जाइए, बौड़ी हो तुम्हें देख के।